ভাটপাড়া পৌরসভার ন নম্বর ওয়ার্ডে দোলখেলা ঘিরে উত্তেজনা অভিযোগ কিছু যুবক রং খেলার সময় বিশৃঙ্খলা তৈরি করছিল পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণে আনতে পুলিশ এসে খেলায় বাধা দেয় এরপর পুলিশের সঙ্গে কিছু বাসিন্দার বচসা শুরু হয় যা ধীরে ধীরে সংঘর্ষের রূপ নেয় পরিস্থিতি বেগতিক দেখে থানার বিশাল পুলিশ বাহিনী ঘটনাস্থলে পৌঁছে লাঠিচার্জ করে এরপর পরিস্থিতি কিছুটা নিয়ন্ত্রণে আসে স্থানীয়দের অভিযোগ আমরা শান্তিপূর্ণভাবে দোল খেলছিলাম পুলিশ অযথা হস্তক্ষেপ করেছে যদিও পুলিশের দাবি আইন শৃঙ্খলা রক্ষার জন্যই এই পদক্ষেপ বর্তমানে এলাকা শান্ত থাকলেও পুলিশ সতর্ক অবস্থায় রয়েছে आप उतर के जो आम पब्लिक को मारे हैं किसी का हाथ फट गया किसी का हाथ में चोट है किसी का पीठ में फटा हुआ है किसी का पीठ का चोट है क्यों रीजन तो कुछ होना चाहिए ना आप उतरिएगा मनमानी जनता चलाने शुरू करिएगा बस इसी बात पे बड़ा बोलता है कि ये लॉ एंड ऑर्डर क्यों क्या लॉ एंड लेडर है हाँ तो कुछ बिगड़ा हुआ था अरेस्ट कर लीजिए तो बोले कि आपको अरेस्ट कर लीजिए हम तो जाने के लिए तैयार थे हमको तो ले लेंगे यदि यहाँ पे किसी तरह का गंडगोल हुआ है उसका दायित्व तो जो हम पे है तो हमको अरेस्ट करिए लेकिन कि किसी तरह का शाम के बेला कोई गंडगोल नहीं है हमारे पास फुटेज है जो बड़ा वो मारे है बिना कारण से आम पब्लिक को स्कूटी से चला के आ रहे थे उसको मारा गया है बिना कारण बिना रीजन बिना मतलब आप क्यों मारिएगा जब शांतिपूर्ण इलाक शांतिपूर्ण ढंग से होली का माहौल चल रहा है तो आप इस तरह का क्यों खलल दे रहे हैं कहीं ना कहीं ना इंटेंशन होगा या तो आप बीजेपी से शामिल होकर मिले हुए हैं जो यहाँ के लोगों का वोट खराब कर रहे हैं हम लोग एक एक घर में मेहनत करके अपना वोट को ठीक दल नित्री जो दिन पहले भी निर्देश दिए उस अनुसार आज सभी को एक डर था रमजान का महीना है जुम्मा का दिन है होली पड़ गया है कुछ गंडगोल हो सकता है इसलिए हमारा इस ये इलाका काटापोर इलाका सबसे सेंसिटिव माना जाता है कारण है की एक मुसलमान का प्रस्थान यहाँ पे है मुस्लिमों का जो की नमाज पढ़ने के बाद आते हैं शुक्रवार के लेकिन एकदम हंड्रेड नहीं बोल सकता हूँ जितने भी मुस्लिम भाई लोग आए होंगे सभी से आप इलाके में किसी भी तरह का किसी के कोई कुछ नहीं वो वो हुआ है ये रीजन हम सीनेकर्ता तो तो हमारे कार्यकर्ता हमारे कर्मी हमारे इलाके के लोग जिस तरह से सहयोग किए हैं सुबह से लेके शाम साढ़े पांच बजे तक हर एक व्यक्ति इस इलाके का इस सहयोग में देखिए इलाका शांतिपूर्ण रंग से होली बीते किसी तरह का लफड़ा नहीं हो किसी तरह का बदनामी का दाग हमारे हम लोग के माथे के ना लगे ये जो इस स्थान इसके ऊपर ना लगे इसके लिए हर एक जूनियर लड़का छोटे छोटे बच्चे तक हम लोगों ने समझाया कि जो ब, बच्चों को हम लोगों ने समझाया कि जो लोग नवाज के लिए आएंगे जो सादा सादा पहने रहेंगे जिसमें रंग नहीं लगा होगा उनको आप लोग रंग मत नहीं छोटे छोटे बच्चों ने हमारे हम लोगों की बात को माना ऐसा कहीं नहीं हुआ लेकिन इस शाम को बड़ा बबू और पीसी पाली की टीम इच्छाकृत जान के